साथियों नमस्कार। आज मैं आपको खांसी का एक्यूप्रेशर ट्रीटमेंट बहुत सिंपल तरीके से ऑरेंज कलर द्वारा बताऊंगी। इधर प्रायः लोगों को खांसी की प्रॉब्लम हो रही है, विशेष रूप से बच्चों को सडनली थ्रोट पेन और उसके बाद खांसी, रनिंग नोज, ये सारी प्रॉब्लम हो रही है। बड़ों को भी हो रही है। तो बच्चों में खासकर इसलिए प्रॉब्लम हो रही है कि क्योंकि वो दवा भी नहीं पीते हैं। पता चला 10 ml दवा पिलाना है तो 5 ml बाहर गिरता है और बहुत हार्डली 2-3 ml उनके मुंह में जाता है। तो ऐसे में क्या है, आप कलर द्वारा बहुत आसानी से खांसी, रनिंग नोज, थ्रोट पेन इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, चाहे बच्चे हो या बड़े हो, किसी का भी ये ट्रीटमेंट कलर के द्वारा कर सकते हैं। और सिंपल ऑरेंज कलर का आपको स्केच पेन लेना है जो प्राय बच्चों के पास होता है। और उसको क्या करना है, आपको ये लेफ्ट थंब आप देख रहे हैं, इसमें ये 2 ऑरेंज कलर इस तरीके से बिंदी जैसा लगाना है। इसके साथ ही रिस्ट में आप थंब साइड में एक आप अपना अंगूठा रखिए और यहाँ जो बोन उभरी हुई आती है, यहाँ पे एक बिंदी जैसा ऑरेंज कलर लगाना है। और इसके साथ ठीक सेंटर में आप आइए, अपना 2 अंगुल रखिए और उसके ठीक नीचे एक ये डिप्रेशन मिलता है, यहाँ पे आपको ऑरेंज कलर का बिंदी जैसा ही लगाना है। और ये काम आपको दोनों हाथ में करना है। लोकेशन पे ध्यान देना है कि आप जब अपना एक अंगूठा रखेंगे, उसके नीचे एक बोन मिलती है, उस पर आपको बिंदी जैसा ऑरेंज कलर लगाना है। और ठीक सेंटर में ये रिस्ट का सेंटर लीजिए और यहाँ अपनी 2 अंगुल रखिए और उसके नीचे आपको एक डिप्रेशन सा मिलेगा, यहाँ पे आपको ऑरेंज कलर की बिंदी जैसी लगानी है। ये दोनों जो बिंदियां हैं रिस्ट में, वो दोनों हाथों में लगाना है। और अंगूठे में जो कलर लगाना है वो सिर्फ लेफ्ट थंब में ही लगा लीजिए, तो उससे भी काम चलेगा। लेकिन रिस्ट वाला आपको दोनों ही हाथों में लगाना है। और ये ऑरेंज कलर आप लगा के 6 घंटे 8 घंटे छोड़ दीजिए। और अगर पानी पड़ता है तो उसे आप फिर से लगा लीजिए, क्योंकि पानी पड़ने पर ये कलर आपका न्यूट्रल हो जाएगा, उसका इफेक्ट उतना नहीं होगा। तो इसीलिए हम हमेशा बताते हैं कि आप उसको पानी से बचाते हुए 6 से 8 घंटे रखिए। बच्चों में 2-4 घंटे भी सफिशिएंट है। तो ये आपका कफ का जो खांसी आ रही है आजकल फ्रिक्वेंटली बच्चों को हो रहा है और बड़ों को भी प्रॉब्लम हो रही है, सोर थ्रोट, कफ, रनिंग नोज, ये इन सारी चीज़ों का बहुत ही सिंपल सा ऑरेंज कलर द्वारा एक्यूप्रेशर उपचार है। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।